हेलो फ्रेंड्स गाइस, आपके साथ भी एक प्रॉब्लम आ रही है। एक एयरबड्स में आवाज़ आती है और एक एयरबड्स में नहीं आ पाती है। आपने बहुत सारी एयरबड्स चेक करके देखा होगा, नहीं आ रही है। ठीक है, तो गाइस मेरी शॉप पर मेरी शॉप पर भी एक कस्टमर आया था। उसकी एयरबड्स में भी यही, उसके फ़ोन में भी ये दिक्कत आ रही है कि एक में आवाज़ आती है और एक में नहीं आ पाती है। तो उसको मैंने एक सोल्यूशन दिया। देखो, मैं बताने वाला हूँ आपको कैसे करना है प्रॉब्लम सॉल्व। आपके साथ भी प्रॉब्लम आ रही होगी। ठीक है, आपको ये ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। यहाँ से ब्लूटूथ ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो मेरी कनेक्ट हो चुकी है एयरबड्स। एक में आती है, एक में आवाज़ नहीं आ पाती है। आपको यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देना। सबसे पहले डिस्कनेक्ट कर देना यहाँ से एयरबड्स को। ठीक है, बैक कर देना यहाँ से। आपको ऊपर सेटिंग के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले गाइज आपको यहाँ पे एसेसिबिलिटी सर्च कर लेना है। ठीक है, ACC लिख के एसेसिबिलिटी लिखवा रहा होगा, इस पर टैप कर देना है। यहाँ पे करने के बाद आपको येलो ऑप्शन पे जाना है हेयरिंग पे। ठीक है, इस पर क्लिक कर देना। आपको यहाँ पे कुछ स्टेप का इंटरफेस ओपन होकर आएगा। यहाँ पे आपको ये राइट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है और लेफ्ट वाला। अगर ये राइट पे करोगे तो खाली राइट वाले ऑप्शन में आवाज़ आएगी आपको फुल, ये लेफ्ट वाले में नहीं आएगी एयरबड्स में। आपको यहाँ पे इधर कर देना होगा आप, तो ये लेफ्ट में आएगी, राइट में नहीं आ पाएगी। आपको ये सोल्यूशन करना है, सबसे बेस्ट बताने वाला हूँ आपको। ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसको बिल्कुल बीच में कर देना। आपको बिल्कुल बीच में ले आना है। बीच में आने के बाद गाइज आपको यहाँ से एयरबड्स को दोबारा से कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं एयरबड्स के दोबारा मैं कनेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से दोबारा से। ये मेरा नाम आएगा एयरबड्स का, देखो सर्चिंग हो रहा है थोड़ा देर। ये TW है, इसको कनेक्ट कर लेता हूँ सबसे पहले। कनेक्ट करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर कनेक्ट हो गई मेरी एयरबड्स। ये देखो गाइज, आपके सामने मैं सोल्यूशन दिखाने वाला हूँ। देखो दोनों एयरबड्स में आवाज़ आएगी मेरे फ़ोन में। देखो वॉल्यूम अप कर देता हूँ पूरा। देखो ये एयरबड्स में आवाज़ आ रही है, और ये वाली रख के देखो, ये वाली भी इसमें आवाज़ आ रही है। आ रही नहीं आ रही है? तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।